जो ये पैकेज देख रहे हैं उसमें है MI का Redmi 4। इस वीडियो में उसी की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पार्थ। आप देख रहे हैं टेक वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलो इस पैकेट को ओपन करते हैं और देखते हैं अंदर क्या है। तो अंदर से निकलता है एक Redmi 4 का बॉक्स। यहाँ एक 4 का साइन बना हुआ है और ऊपर है MI का लोगो। तो जल्दी से इसके स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। ये वेरिएंट है 32 GB वाला और 3 GB रैम। साथ ही साथ इसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 435 प्रोसेसर, 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा, 5 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा, 4100 mAh की बैटरी। तो बस ये तो सारा सीन। इसमें साथ ही साथ आपको IR ब्लास्टर मिलता है। तो इस फ़ोन को ओपन करते हैं, सील ब्रेक करते हैं पहले इसकी। तो अंदर हमें निकल के आता है हमारा फ़ोन। यह एक ब्लैक कलर वेरिएंट, देखने में काफ़ी अच्छा फ़ोन है ये। इजी टू होल्ड है। पीछे की साइड इसके मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर। राइट साइड मिलता है एक वॉल्यूम बटन और एक पावर बटन बेसिक सा। नीचे मिलता है आपको स्पीकर और एक चार्जिंग पोर्ट। और ऊपर आपको मिलता है ईयरफोन का जैक, साथ ही साथ IR ब्लास्टर। तो ये सारा सीन था इसकी बॉडी का। अलावा इस बॉक्स में आपको मिलता है एक क्विक स्टार्ट गाइड और एक थोड़ी स्पेक्स की बुक। इसके अलावा एक मिलती है USB केबल, बेसिक सी केबल है ये, और एक बेसिक सा चार्जर। और साथ में आपको मिलता है सिम इंजेक्टर टूल। और तो कोई हेडफोन इसमें है नहीं। तो बस ये था सारा सीन बॉक्स कंटेंट्स का। अब थोड़ी देर में फ़ोन को यूज़ करता हूँ, फिर आपको इसके रिव्यू देता हूँ। तो मैंने कर लिया फ़ोन का सेटअप और कर लिया 3-4 घंटे यूज़। चलो अब इसको मैं करता हूँ स्टार्ट। देखिए, मैं इसका फिंगरप्रिंट सेंसर वाले टेस्ट करूँगा। काफ़ी फास्ट फिंगरप्रिंट सेंसर है। और इसका एंड्रॉयड वर्जन देखता हूँ। इसका एंड्रॉयड वर्जन आपको मिलता है 6.0.1। जो सिक्योरिटी पैच है वो है मार्च का। उम्मीद करते इसकी अपडेट है। जो CPU है वो ऑक्टा कोर CPU है, 1.40 GHz का है, 3 GB रैम है। जो आपको स्टोरेज यूज़ करने को मिलती है 23.87 GB, 32 GB में से। और कोई अपडेट आई नहीं इस फ़ोन की नई। तो दोस्तों काफ़ी बेसिक सा फ़ोन है ये। 10,000 की रेंज के नीचे बिल्कुल परफेक्ट फ़ोन आपको मिलेगा। मेरे हिसाब से ये फ़ोन ले लीजिए। और जो वीवो ओप्पो उनको प्लीज़ इग्नोर मारिए। ये इंडियन फ़ोन है और काफ़ी अच्छा फ़ोन है इस रेंज में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसी वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।